जय हिंद दोस्तों। मैं आज बताने वाले हूँ आपको कि असम राइफल्स जो रैली बट जो अभी निकला है उसमें आपको तो मैं पहले वीडियो में दिखा दिया था कि कैसे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और उसमें जो क्या-क्या प्रोसेस है वो मैंने बताया था, लेकिन बहुत शॉर्ट ही बताया था उसमें आपको। और ये अभी मैं जो आपको बताने वाला हूँ उसमें आपको मतलब कैसे टाइपिंग करना है और किस तरीके से टाइपिंग करने के बाद आप टाइपिंग के लिए क्वालिफाइड हो सकते हो, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करना, लाइक करना और कमेंट भी कर देना। और इस वीडियो में आपको कैसे टाइपिंग करना है वो आपको मैं एक ऑनलाइन के थ्रू बताऊंगा आपको। जैसे कि आपको गूगल क्रोम में चले जाना है। गूगल क्रोम में जाके आपको क्या करना है, सिंपली आपको टाइपिंग टेस्ट टाइपिंग टेस्ट क्लिक करना है। जैसे ही आप टाइपिंग टेस्ट क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा typingtest.com। ये या आइदर आप यहाँ पे डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हो typingtest.com करके। और इसमें जैसा ही सिंपली दे रखा है कि इसका प्रोसेस जैसा है उसी तरह आपको वहाँ पे भी इंटरव्यू में आपको मिलेगा, इंटरव्यू के दौरान उसी तरह दिया जाएगा। और इसका टाइम जो रहेगा दोस्तों, आपको ये बस 10 मिनट ही रहेगा, 10 मिनट तक रहेगा। और उसमें टेक्स्ट जो आएगा, देखिए यहाँ पे इजी है, मीडियम है, हार्ड है। आप इजी से टेस्ट शुरू कर सकते हो, ये मीडियम से भी शुरू कर सकते हो। मान लीजिए मैं आपको एक मिनट का टाइपिंग करके दिखा देता हूँ। जैसे चलो ये 1 मिनट का टाइपिंग अभी शुरू होने वाला है। उसमें जैसे ही यहाँ पे स्क्रीन पे आएगा वहाँ पे उसी तरह आपका स्क्रीन पे टाइम स्टार्ट हो जाएगा। उसी तरह उसकी स्क्रीन में जो जो ऐसे लिखता आएगा, जैसे कि यहाँ पे देखिए एग्जांपल आपको दिखा देता हूँ। 1 मिनट का टाइप करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे बैकलॉग भी यूज कर रहा हूँ, लेकिन वहाँ पे यूज होता भी है। और यहाँ पे देखिए जैसे मैंने ये टाइप किया, देखता हूँ मैं आपका मेरा ये टाइपिंग स्पीड कितना आता है। और ये सबसे बढ़िया है, ये देखिए टाइपिंग हो रहा है। और अगर आप इस तरह दिन में कम से कम एक दिन में अगर आप 4 घंटा से लेके आप करते हो, 4 घंटा या 5 घंटा कंटिन्यूसली अगर आप ये टाइप करते रहते हो तो आपका, देखिए दोस्तों मेरा एक गलती हो गया, तो उसमें आप आराम से क्वालिफाई हो सकते हो। और ये मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा, बस 1 मिनट टाइप करता हूँ, मेरा इसमें कितना टाइपिंग स्पीड आता है मैं बता दूंगा आपको। और इसमें आपको स्क्रीन, और देखिए 1 मिनट खत्म हो गया, अभी मेरा टाइपिंग स्पीड कितना आया होगा और एक्यूरेसी भी इसमें पूरा दिखा देगा आपको। इसमें ये देखो 97% एक्यूरेसी आ गया है। मेरा टाइपिंग स्पीड यहाँ पे दिखा रहा है 39 वर्ड पर मिनट। और उसका जो एवरेज कट के आया मेरा कितना नेट स्पीड रहा 38 वर्ड पर मिनट आ गया। उसी तरह आप इसको टाइपिंग स्पीड का भी चेंज भी कर सकते हैं। और जैसे रीटेक टेस्ट लिया है, अगर इसमें रीटेक टेस्ट में जाके इसमें अगर टाइपिंग का जो टाइमिंग है आप ये आराम से बढ़ा सकते हो। 1-2 मिनट है, 1 मिनट से लेकर 10 मिनट तक लास्ट है। और इसके बाद आप इसमें हाँ कभी कभी जो की में हार्ड वर्ड्स जैसे कि सिंबॉलिक वर्ड भी इसमें उसमें ऐड किया जाता है, और उसका भी थोड़ा प्रैक्टिस कर लेना। जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको दिखा दूंगा, ये मेरा पहला वीडियो है, जैसे देख सकते हो आप लोग, ये मेरा पहला वीडियो है। इसमें मैं एक आपका पीडीएफ की ओर चलते हैं, थोड़ा मैं बता दूंगा आपको वो प्रोसीजर कैसा रहेगा उसका थोड़ा। और मैंने आपको ये दिखाया था कि ये देखिए यहाँ पे भैया भाई लोग देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है जो ट्रेड टेस्ट है, ट्रेड टेस्ट आपको चाहिए कितना 35 वर्ड पर मिनट ऑन कंप्यूटर, और हिंदी टाइपिंग विथ मिनिमम स्पीड चाहिए आपको 30 वर्ड पर मिनट ऑन कंप्यूटर। ठीक है, मतलब आपको 2 चॉइस वहां पे दिया जाएगा। और मैंने भी ये 2 बार दे रखा हूँ और क्वालिफाइड भी हो रखा हूँ, लेकिन मैं मेरिट में मेरा नाम नहीं आया। और लेकिन इसमें थोड़ा मेरे को बहुत एक्सपीरियंस है, मैं आपको बता रहा हूँ, ये फॉलो कीजिए, ये आपको जरूर मिलेगा आपको।
अगर ये टाइपिंग आप करते रहते हो इसमें तो आपको ये जरूर मौका मिल जाएगा, आपको चांस भी हो सकता है। वो तो चलो भगवान की लक है आपके लिए। बेसिक स्टेट के हिसाब से वैकेंसी के हिसाब से आपको तो मिलेगा, लेकिन सबसे पहले आपको करना क्या है, टाइपिंग टेस्ट अगर आप क्लर्क में अप्लाई करते हो तो आपको पहले सबसे पहले टाइपिंग टेस्ट जरूर क्वालिफाइड करना है आपको। उसके बाद ही आप अगले जो स्टेप है वो वहां तक जा सकते हैं। जैसे कि अगले स्टेप होगा रिटिन होगा, उसके बाद आपका मेडिकल होगा, मेडिकल के बाद ही आपका ऑल इंडिया वाइज स्टेट वाइज आपको वैकेंसी में चांस मिलेगी आपको। तो ये रहा जो क्लर्क का टाइपिंग के बारे में बता रहा था। ये सबसे बढ़िया इजी स्टेप है, इसको फॉलो कीजिए। और आपको पूरा पक्का मैं बोल रहा हूँ, ये अगर आप ये कम से कम दिन में 4 घंटा इसको ट्राई करते हो तो आपको आराम से 35 वर्ड ये 2 महीने के अंदर अंदर आपका हो जाएगा। और उसके बाद मैं अगर बताऊंगा कि अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसके रिटिन के लिए आपको तैयारी कैसे करना है, और उसका रिटिन का जो जो कौन सी सब्जेक्ट में क्या क्या आने वाला है, और कितने मार्क का सब रिटिन आएगा, मैं सब बताऊंगा अगले वीडियो में। अगर आप मेरा वीडियो आप देख रहे हैं तो पूरा प्लीज सब्सक्राइब करिए। अगली वीडियो जानने के लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा, उसके बाद में सब्सक्राइब कीजिए और मैं नया वीडियो ऐसे डालता रहूंगा। और आपको मैं बोलूंगा कि रेटिंग के बारे में पक्का बोलूंगा इसमें। थैंक यू दोस्तों।